प्रिया जी, आपके लिए एक शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। क्या तारीफ करूँ आपकी, क्या तारीफ करूँ आपकी, हर लफ्ज़ में जैसे खुशबू हो गुलाब की। क्या तारीफ करूँ आपकी, हर लफ्ज़ में जैसी खुशबू हो गुलाब की। रब ने दिया है इतना प्यारा दोस्त, बस तमन्ना है एक मुलाकात की।